जाने वाले आ जाओ। अरे रुको मोटू भैया, कहाँ जा रहे हो? बाजार, मुझे भी लेते चलो, थोड़ा सामान खरीदना है। मैं आने और जाने के 200 रुपए दूंगी। 200 रुपए? अरे ये नई नहीं है, इसे लूट लो। जल्दी से गाड़ी के अंदर बैग रखकर बैठ जाओ। ओके मोटू भैया, मैं चलता हूँ। चल धन्नो। चलो, आज तो इस लड़की ने मुझे पैसे वाला बना दिया। बाजार तक के सिर्फ 50 रुपए लगते हैं, लेकिन ये पागल लड़की 200 रुपए दे रही है। मुझे क्या, मेरी तो बल्ले बल्ले हो गई। रुक जाओ मोटू भैया। अच्छा, मजा आया? हाँ, बहुत मजा आया। इसको पैसे दे देती हूँ। अरे भैया, मैं दूसरी पैंट पहनकर आ गई, पैसे तो दूसरी में थे। मैं तुम्हें पैसे घर चलकर दे दूंगी। अरे यार, तुम ऐसा कैसे कर सकती हो? तुम्हें होश नहीं रहता, कुछ भी पहनकर चल देते हो। अब क्या करूँ मैं? ठीक है, कुछ भी करो, मुझे नहीं पता, मैं तो जा रहा हूँ। इस लड़की ने तो सारा मूड खराब कर दिया। अरे ये कहाँ जा रहा है? मेरा बैग। रुको, मेरा बैग तो देते जाओ।